ही माय गॉर्जियस गर्ल्स, देखो मेरे साथ ये क्या हुआ है। फ्लिपकार्ट से मैंने ऑर्डर की थी स्विस ब्यूटी की अल्ट्रा ब्लश पैलेट, और जब ये आई तो मैं बहुत ज़्यादा हैप्पी हो गई थी। लेकिन जब मैंने इसको ऑर्डर ओपन किया, मैंने अनबॉक्सिंग कर रही इसकी, तो ये मुझे टूटी हुई रिसीव हुई है और नो रिटर्न पॉलिसी है। ऐसा क्यों किया? इतनी ख़राब पैकेजिंग करके मुझे फ्लिपकार्ट ने ये भेजा। बिल्कुल भी अच्छी पैकेजिंग नहीं थी, बबल्स रैप में नहीं थी, ऐसे ही बस डब्बे के अंदर डाल के मुझे ये दे दिया और मुझे ये पूरा टूटा हुआ मिला है गाइस। मुझे बहुत ही अफ़सोस हो रहा है, मुझे बहुत गुस्सा आ रहा है फ्लिपकार्ट से। मैं बिल्कुल भी कुछ भी बाय नहीं करूँगी। नेक्स्ट मैंने बाय किया है ये मार्स कॉस्मेटिक का लिप पैलेट। ये अल्लाह का शुक्र है कि ये मुझे ठीक मिली। ये ना क्रीम पैलेट है, तो ये मुझे ठीक मिल गई, और वो जो थी ना वो पाउडर फॉर्म में था, इसीलिए टूट गई। प्लीज़ फ्लिपकार्ट यार, अच्छे से तो पैकिंग किया करो ना। मैं सब कुछ ना purple.com से बाय करती हूँ, बहुत अच्छी पैकेजिंग होती है, उन्हीं से लूँगी अब।